यार चलो एक बनाना क्रीम बना लेता हूँ, काफी टाइम से नहीं खाया था, आज मन हो रहा है तो सोचा बना लेता हूँ। ये बनाना तो बहुत इजी है यार। सबसे पहले हम बनाना को 2 पीस में काट लेंगे और अब मैं यहाँ पर 3 तरह के आइसक्रीम्स रखूंगा। ये रहा पहला और ये गया दूसरा और ये रहा तीसरा। हाँ यार हो गया। अब मैं इसमें अपने पसंद की क्रीम डालूंगा क्योंकि क्रीम डालना बहुत जरूरी है। अब क्रीम डालने के बाद इसमें सिर्फ चॉकलेट डालना बाकी रहेगा, फिर स्टेप कंप्लीट हो जाएगा। यार मैंने तो चॉकलेट भी रख दिया, अब हम इसको खाएंगे। चलो गाइस, जब तक मैं इसे खाकर टेस्ट कर रहा हूँ तब तक आप कमेंट बॉक्स में बताओ आपने ये खाया है नहीं।